एक जादुई जंगल के दिल में एक सुकूनत भरा तालाब था, जहां पानी आईने की तरह चमकता था। ये तालाब फिनले का घर था, एक मछली जिसकी परछाइयां गहरे जवाहरात की तरह चमकती थी, और डोडो, एक मेंढक जिसकी पत्तों के रंग की तरह हरी भरी झील थी। फिनले ने अपने दिन तालाब की गहराइयों की तहकीक में गुजारे। दूसरी तरफ डोडो एक जिंदा दिल रूह थी, जिसे कुछ ज्यादा पसंद नहीं था सिवाय इसके कि वो एक लिली पैड से दूसरे लिली पैड छलांग मारता फिरे। उसकी आंखों में शरारत और खुशी की चमक थी। इनकी दोस्ती का आगाज एक सुनहरी शाम को हुआ, जब डोडो एक लिली पैड पर बैठकर मुसलसल चांद को देखकर गा रहा था। कल शुभ देखा मैंने चांद झरोखे में, उसको किया सलाम तुम्हारे धोखे में। उसने ये गाना इतना सुरीला गाया कि फिनले की तवज्जो हासिल कर ली, जिसने ऐसी सुरीली आवाज कभी नहीं सुनी थी। वो सतह पर आई और खामोशी से डोडो का गाना सुनती रही। अचानक डोडो की नजर फिनले पर पड़ी तो वो शर्मा कर चुप हो गया। फिनले ने कहा, चुप क्यों हो गए, गाओ ना। डोडो शर्मीला मेंढक था, इसलिए कुछ जवाब दिए बगैर फिनले की बातें सुनता रहा। उसके बाद फिनले रोज डोडो का गाना सुनने आती थी। जैसे डोडो का गाना सुन के फिनले की सारे दिन की थकान दूर हो जाती हो। जैसे ही दिन हफ्तों में तब्दील होते गए और हफ्ते महीनों में, इनकी शाम की मुलाकातें इनके दिनों की रोशनी बन गई। एक शाम जब चांद ने तालाब पर चांदनी की रोशनी डाली, डोडो ने अपनी हिम्मत जमाई और उस मोहब्बत का इजहार किया जो उसके दिल में बढ़ती जा रही थी। फिनले, उसने कहा। उसकी आवाज पानी पर हलचल की तरह कांप रही थी। तुमने मुझे गहराई की दास्तानों के साथ हैरत अंगेज दुनिया दिखाई है। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, उस मछली से नहीं जो पानी की गहराइयों में तैरती है, बल्कि रूह जो मेरे ख्वाबों का हिस्सा है। फिनले को उसकी बात सुनकर धचका लगा। ये कैसी बातें कर रहे हो? मैं तो आज तुम्हें अपनी शादी पे बुलाने आई थी। मुझे लगा तुम मेरी शादी पर अपनी खूबसूरत आवाज से गाना गाकर इसे यादगार बना दोगे, लेकिन तुम्हारे दिल में तो कुछ और ही चल रहा है। डोडो इंतहाई हैरत से, क्या मतलब है तुम्हारा? तुम जो इतने दिनों से मुझसे रोज मिलने आती हो, इस सब का क्या मतलब है? मुझे लगा हम बहुत अच्छे दोस्त हैं, फिनले ने डोडो की बात काटते हुए कहा। दोस्ती उसे कहते हैं जो सेम जेंडर्स में हो। अपोजिट जेंडर्स में जो होता है उसे मोहब्बत के अलावा और कुछ नहीं कहते, डोडो ने जवाब दिया। फिनले ने कहा, अगर मान भी लिया जाए कि हमारे दरमियान दोस्ती नहीं कुछ और है, तो भी मैं तुमसे कभी शादी नहीं कर सकती थी, क्योंकि हमारे यहाँ मछलियां सिर्फ मछलियों से ही शादी कर सकती हैं। तो तुम मानती हो कि तुम्हें मुझसे मोहब्बत है? डोडो ने तंजिया अंदाज में कहा। अगर मैं मान लूं तो तुम मेरी शादी पर आओगे? फिनले ने कहा। डोडो ने हाँ में सर हिलाया। फिनले ने कहा, ठीक है, फिर मैं भी अपनी मोहब्बत का इकरार करती हूँ। हो सके तो मुझे माफ कर देना, मैं बगावत नहीं कर सकती। डोडो खामोश रहा। थोड़ी खामोशी के बाद फिनले ने कहा, मैं शादी वाले दिन तुम्हारा इंतजार करूंगी। डोडो अब भी खामोश रहा और फिनले डोडो के जवाब के बगैर ही चली गई।
फिर शादी वाला दिन आया। डोडो तैयार होकर शादी पे गया और उसने शादी पे गाना गाया। मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे। न जाने मुझे क्यों यकीन हो चला है, मेरे प्यार को तुम मिटा ना सकोगे। मुझे तुम नजर से। गाना गाते गाते डोडो की आंखों में आंसू आ गए और वो खाना खुलने से पहले ही चला गया। उस दिन के बाद ना फिनले ने उसे कभी देखा और ना किसी और ने। शायद वो फिनले की यादों से पीछा छुड़ाने के लिए कहीं दूर चला गया। मैं इतनी दूर चला जाऊंगा, तुम्हें याद भी ना आऊंगा। ये बात है और जानम के तुम्हें मैं भूल ना पाऊंगा।